अप्रैल का महीना था। बादाम की डालियां फूलों से लद गई थीं और हवा में बर्फीली खुनकी के बावजूद बाहर की लताफत आ गई थी। बुलंद ओबाला तंगों के नीचे मखमली दूब पर कहीं कहीं बर्फ के टुकड़े सफेद फूलों की तरह खिले हुए नजर आ रहे थे। अगले माह तक ये सफेद फूल इसी दूब में जाज़ब हो जाएंगे और दूब का रंग गहरा सब्ज हो जाएगा और बादाम की शाखों पर हरे हरे बादाम पुखराज के नगीनों की तरह झिलमिलाएंगे और नीलगू पहाड़ों के चेहरों से कोहरा दूर होता जाएगा और इस झील के पुल के पार पगडंडी की खाक मुलायम भेड़ों की, बादाम के पेड़ों की कतार की ओट में पगडंडी भी सो गई। और फिर रात के सन्नाटे में पहला तारा किसी मुसाफिर के गीत की तरह चमक उठा। हवा की खुनकी तेज तर होती गई और नथने उसके बर्फीले लम्स से सुन्न हो गए। और फिर चांद निकल आया और फिर वो आ गई, तेज तेज कदमों से चलती हुई, बल्कि पगडंडी के ढलान पर दौड़ती हुई। वो बिल्कुल मेरे करीब आके रुक गई। उसने आहिस्ता से कहा, हाय। उसकी सांस तेजी से चल रही थी, फिर रुक जाती, फिर तेजी से चलने लगती। उसने मेरे शाने को अपनी उंगलियों से छुआ और फिर अपना सर वहां रख दिया और उसके गहरे स्याह बालों का परेशान घना जंगल दूर तक मेरी रूह के अंदर फैलता चला गया। और मैंने उससे कहा, सही पहर से तुम्हारा इंतजार कर रहा हूं। उसने हंसकर कहा, अब रात हो गई है, बड़ी अच्छी रात है। उसने अपना कमजोर नन्हा छोटा सा हाथ मेरे दूसरे शाने पर रख दिया और जैसे बादाम के फूलों से भरी शाख झुककर मेरे कंधे पर सो गई। देर तक वो खामोश रही, देर तक मैं खामोश रहा। फिर वो आप ही आप हंसी, बोली, अब्बा मेरे पगडंडी के मोद्दा तक मेरे साथ आए थे। क्योंकि मैंने कहा, मुझे डर लगता है। आज मुझे अपनी सहेली रज्जो के घर सोना है, सोना नहीं जागना है। क्योंकि बादाम के पहले शगुफों की खुशी में हम सब सहेलियां रात भर जागेंगी और गीत गाएंगी। और मैं तो सह पहर से तैयारी कर रही थी इधर आने की, लेकिन धान साफ करना था और कपड़ डीहों का। ये जोड़ी जो कल धोया था आज सूखा ना था। उसे आग पर सुखाया और अम्मा जंगल से लकड़ियां चुनने गई थीं। वो अब भी आई न थीं और जब तक वो ना आती मैं मक्की के भुट्टे और खुश्क खूबानियाँ और जरवालो तुम्हारे लिए कैसे ला सकती हूँ। देखो, ये सब कुछ लाई हूँ तुम्हारे लिए। हाय, तुम सचमुच खफा खड्डे हो। मेरी तरफ देखो, मैं आ गई हूँ। आज पूरे चांद की रात है। आओ, किनारे लगी हुई कश्ती खोलें और झील की सैर करें। उसने मेरी आंखों में देखा और मैंने उसकी मोहब्बत और हैरत में गुम पुतलियों को देखा जिनमें उस वक्त चांद चमक रहा था। और ये चांद मुझसे कह रहा था, जाओ कश्ती खोल के झील के पानी पर सैर करो। आज बादाम के पीले शगुफों का मुसर्रत भरा त्योहार है। आज उसने तुम्हारे लिए अपनी सहेलियों, अपने अब्बा, अपनी नन्ही बहन और अपने बड़ा भाई सबको फरेब में रखा है। क्योंकि आज पूरे चांद की रात है और बादाम के सफेद खुश्क शगुफे बर्फ के गालों की तरह चारों तरफ फैले हुए हैं और कश्मीर के गीत उसकी छातियों में बच्चे के दूध की तरह उमड़ आए हैं। उसकी गर्दन में तुमने मोतियों की ये सतलड्ढी देखी। ये सुर्ख सतलड्ढी उसके गले में डाल दी और उससे कहा, तो आज रात भर जागेगी। आज कश्मीर की बहार की पहली रात है। आज तेरे गले में कश्मीर के गीत यूं खिलेंगे जैसे चांदनी रात में जाफरान के फूल खिलते हैं। ये सुर्ख सतलड्ढी पहन ले। चांद ने ये सब कुछ उसकी हैरान पुतलियों से झांक के देखा। फिर यकायक कहीं किसी पेड़ पर एक बुलबुल नगमासरा हो उठी और कश्तियों में चिराग झिलमिलाने लगे और तंगों से परे बस्ती में गीतों की मध्यम सदा बुलंद हुई। गीत और बच्चों के कह कहे और मर्दों की भारी आवाजें और नन्हे बच्चों के रोने की मीठी सदाएं और छतों से जिंदगी का आहिस्ता आहिस्ता सुलगता हुआ धुआं और शाम के खाने की महक, मछली और भात और कड्डम के साग का नरम नमकीन और लतीफ जायका और पूरे चांद की रात का बहार आफरीन जोबन। मेरा गुस्सा धुल गया। मैंने उसका हाथ अपने हाथ में ले लिया और उससे कहा, आओ चलें झील पर। पुल गुजर गया, पगडंडी गुजर गई, बादाम के दरख्तों की कतार खत्म हो गई, तल्ला गुजर गया। अब हम झील के किनारे किनारे चल रहे थे। झादियों में मेंढक बोल रहे थे। मेंढक और झींगुर और बीनड़े, उनकी बेहंगम सदाओं का शोर भी एक नगमा बन गया था। एक ख्वाबनाक सिम्फनी और सोई हुई झील के बीच वी में चांद की कश्ती खड़ी थी। साकिन चुपचाप मोहब्बत के इंतजार में हजारों साल से इसी तरह खड़ी थी। मेरी और उसकी मोहब्बत की मुंतजिर, तुम्हारी और तुम्हारे महबूब की मुस्कुराहट की मुंतजिर, इंसान के इंसान को चाहने की आरजू की मुंतजिर। ये पूरे चांद की हसीन पाकीज़ा रात किसी कुंवारी के बेछुए जिस्म की तरह मोहब्बत के मुक़द्दस लम्स की मुंतजिर है। कश्ती खुबानी के एक पेड़ से बंधी थी
जो बिल्कुल झील के किनारे उगा था। यहाँ पर जमीन बहुत नरम थी और चांदनी पत्तों की ओट से छनती हुई आ रही थी, और मेंढक हौले हौले गा रहे थे, और झील का पानी बार बार किनारे को चूमता जाता था, और उसके चूमने की सदा बार बार हमारे कानों में आ रही थी। मैंने दोनों हाथ उसकी कमर में डाल दिए और उसे जोर जोर से अपने सीने से लगा लिया। झील का पानी बार बार किनारे को चूम रहा था। पहले मैंने उसकी आंखें चूमी और झील की सतह पर लाखों कंबल खिल गए। फिर मैंने उसके रुखसार चूमे और नरम हवाओं के लतीफ झोंके यकायक बुलंद होके सदहा गीत गाने लगे। फिर मैंने उसके होंठ चूमे और लाखों मंदिरों, मस्जिदों और कलीसाओं में दुआओं का शोर बुलंद हुआ, और जमीन के फूल और आसमान के तारे और हवाओं में उड्डहने वाले बादल सब मिलके नाचने लगे। फिर मैंने उसकी ठोरी को चूमा और फिर उसकी गर्दन के पेचों खम को, और कंबल खिलते खिलते सिमटते गए कलियों की तरह, और गीत बुलंद हो के मध्यम होते गए, और नाच धीमा पड्ढाता रुक गया। अब वही मेंढक की आवाज़ थी, वही झील के नरम नरम बोसे, और कोई छाती से लगा सिसकियां ले रहा था। मैंने आहिस्ता से कश्ती खोली। वो कश्ती में बैठ गई। मैंने चप्पू अपने हाथ में ले लिया और कश्ती को खेकर झील के मरकज में ले गया। यहाँ कश्ती आप ही आप खड़ी हो गई, ना इधर बहती थी ना उधर। मैंने चप्पू उठाकर कश्ती में रख लिया। उसने पोटली खोली, उसमें से जरवालो निकालकर मुझे दिए। खुद भी खाने लगी। जरवालो खुशक थे और खट्टे मीठे। वो बोली, ये पिछली बार के हैं। मैं जरवालो खाता रहा और उसकी तरफ देखता रहा। वो आहिस्ता से बोली, पिछली बहार में तुम ना थे, पिछली बहार में मैं ना था। और जरवालो के पेड़ फूलों से भर गए थे, और जरा सी शाख हिलाने पर फूल टूटकर सतह जमीन पर मोतियों की तरह बिखर जाते थे। पिछली बहार में मैं न था, और जरवालों के पेड़ फलों से लदे फंदे थे। सब्ज सब्ज जरवालो, सख्त खट्टे जरवालो जो नमक मिर्च लगा के खाए जाते थे, और जबान सीसी करती थी और नाक बहने लगती थी, और फिर भी खट्टे जरवालो खाए जाते थे। पिछली बहार में मैं न था, और ये सब्ज सब्ज जरवालो पक के पीले और सुनहरे और सुर्ख होते गए, और डाल डाल में मुसर्रत के सुर्ख शगुफे झूम रहे थे, और मुसर्रत भरी आंखें, चमकती हुई मासूम आंखें उन्हें झूमता हुआ देखकर रक्स सा करने लगतीं। पिछली बहार में मैं ना था, और सुर्ख सुर्ख जरवालो खूबसूरत हाथों ने इकट्ठे कर लिए। खूबसूरत लबों ने उनका ताज़ा रस चूसा और उन्हें अपने घर की छत पर ले जाकर सूखने के लिए रख दिया, कि जब ये जरवालो सूख जाएंगे, जब एक बहार गुजर जाएगी और दूसरी बहार आने को होगी, तो मैं आऊँगा और उनकी लज्जत से लुत्फ़ अंदोज़ हो सकूँगा। जरवालो खा के हमने खुश्क खूबानियाँ खाईं। खूबानी पहले तो बहुत मीठी मालूम ना होती, मगर जब दहन के लुआब में घुल जाती तो शहद और शक्कर का मज़ा देने लगती। नर्म नर्म बहुत मीठी हैं ये, मैंने कहा। उसने एक गुठली को दांतों से तोड़ा और खूबानी का बीज निकाल के मुझे दिया। खाओ, बीज बादाम की तरह मीठा था। ऐसी खूबानियाँ मैंने कभी नहीं खाईं, उसने कहा। ये हमारे आंगन का पेड़ है, हमारे यहाँ खूबानी का एक ही पेड़ है, मगर इतनी बड्ढी और सुर्ख और मीठी खूबानियाँ होती हैं उसकी कि मैं क्या कहूँ। जब खूबानियाँ पक जाती हैं तो मेरी सारी सहेलियाँ इकट्ठी हो जाती हैं और खूबानियाँ खिलाने को कहती हैं। पिछली बिहार में, और मैंने सोचा, पिछली बिहार में मैं ना था, मगर खूबानी का पेड़ आंगन में इसी तरह खड्डा था। पिछली बिहार में वो नाजुक नाजुक पत्तों से भर गया था, फिर उनमें कच्ची खूबानियों के सब्ज और नोकीले फल लगे थे। अभी इन खूबानियों में गुठली पैदा ना हुई थी, और ये कच्चे खट्टे फल दोपहर के खाने के साथ चटनी का काम देते थे। पिछली बहार में मैं ना था, और फिर इन खुबानियों में गुठलियां पैदा हो गई थीं, और खुबानियों का रंग हल्का सुनहरा होने लगा था, और गुठलियों के अंदर नरम नरम बीज अपने जायके में सब्ज बादामों को भी मात करते थे। पिछली बहार में मैं न था, और ये सुर्ख सुर्ख खुबानियां जो अपनी रंगत में कश्मीरी दोशीज़ाओं की तरह सभी थीं और ऐसी ही रसदार, सब्ज सब्ज पत्तों के झूमरों से झांकती नजर आती थीं। फिर अल्हड़ लड्डकियां आंगन में नाचने लगतीं, और छोटा भाई दरखत के ऊपर चढ़ गया और खुबानियां तोड़ तोड़ कर अपनी बहन की सहेलियों के लिए फेंकता गया। कितनी मीठी थीं वो पिछली बहार की रस भरी खुबानियां। जब मैं ना था, खुबानियां खा के उसने मकई का भुट्टा निकाला। ऐसी सौंधी सौंधी खुशबू थी, सुनहरा सेंका हुआ भुट्टा और करकरे दाने साफ शफाफ मोतियों की सी जिला लिए हुए,
और जायके में बेहद शीरीं। वो बोली, ये मिस्री मकई के भुट्टे हैं, बेहद मीठे। मैंने भुट्टा खाते हुए कहा। वो बोली, पिछली फसल के रखे थे, घड़ियों में छिपा के। अम्मा की आंख से ओझल। मैंने भुट्टा एक जगह से खाया, दानों की चंद कतारें रहने दें। फिर उसने उसी जगह से खाया और दानों की चंद कतारें मेरे लिए रहने दें, जिन्हें मैं खाने लगा। और इस तरह हम दोनों एक ही भुट्टे से खाते गए। और मैंने सोचा, ये मिस्री मकई के भुट्टे कितने मीठे हैं, ये पिछली फसल के भुट्टे। जब तू थी लेकिन मैं ना था, जब तेरे बाप ने हल चलाया था खेतों में, घोड़ी की थी, बीज बोए थे, बादलों ने पानी दिया था, जमीन ने सब्ज सब्ज रंग के छोटे छोटे पौधे उगाए थे जिनमें तूने निलाई की थी। फिर पौधे बड़ा एक्स लगी थीं और तू मकई के पौधों पर हरे हरे भुट्टे देखने जाती थी। जब मैं ना था, लेकिन भुट्टों के अंदर दाने पैदा हो रहे थे, दूध भरे दाने, जिनकी नाजुक जिल्द के ऊपर अगर जरा सा भी नाखून लगा जाए तो दूध बाहर निकल आता है। ऐसे नरम और नाजुक भुट्टे इस धरती ने उगाए थे और मैं ना था। और फिर ये भुट्टे जवान और तवाना हो गए और उनका रस पुख्ता हो गया, पुख्ता और सख्त। अब नाखून लगाने से कुछ ना होता था, अपने नाखून ही के टूटने का एहतिमाल था। भुट्टों की मूंछें जो पहले पीली थीं, अब सुनहरी और आखिर में स्याही माइल होती गईं। मकई के भुट्टों का रंग जमीन की तरह भूरा होता गया। मैं जब भी ना आया था और फिर खेतों में खलियान लगे और खलियानों में बैल चले और भुट्टों से दाने अलग हो गए और तूने अपनी सहेलियों के साथ मोहब्बत के गीत गाए और थोड़े से भुट्टे छुपा के और सेंक के अलग रख दिए। जब मैं ना था, धरती थी, तख्लीक थी, मोहब्बत के गीत थे, आग पर सेंके हुए भुट्टे थे, लेकिन मैं ना था। मैंने मुसर्रत से उसकी तरफ देखा और कहा, आज पूरे चांद की रात को जैसे हर बात पूरी हो गई है। कल तक पूरी ना थी, आज पूरी है। उसने भुट्टा मेरे मुंह से लगा दिया। उसके होंठों का गर्म गर्म लम्स अभी तक इस भुट्टे पर था। मैंने कहा, मैं तुम्हें चूम लूं? वो बोली, हश, कश्ती डूब जाएगी।